Hello everyone, welcome to Zoom Dabara. I'm Manpreet Kaur, I'm Wellbeing Manager at Dabara. Dabara is Senior Wellbeing Network based in Hyderabad, India. Dabara is age-friendly platform where we constantly promote health and active aging. The area of focus for Dabara involves physical, social, mental, cognitive and emotional health. Because it's widely researched that overall health of older adults can be greatly improved and preserved through active and healthy aging program, such as the ones in Dabara. Dabara organizes many programs which involves creative safe space for artists and creative expression. We had fun or planning our October calendar. Let me just share that with you. As you can see, our next event is with YK Murthy, The Art of Collecting Treasures. We keep updating our Dabara page with upcoming events, so please check www.dabara.org. Now I'm going to hand it over to Mateen Ansari, founder of Dabara. Lakshmi Appa to all of us, Mrs. Lakshmi Devi Raj. Yes. Good. Do not need an introduction. The icon of Hyderabad, an epitome of grace, her old world charm, typical Hyderabadi tehzeeb, her love of Urdu is well known. Aapki Urdu sunne ko hum log sab taras rahe hain aapa. So much so that Lakshmi Appa is famous world over. Her number plate was in Urdu and she challenged anyone to object. Today, as a student of Rosary Convent and Mehboobia High School, born in 1932, Appa joins us to share her experiences about her passion, and that the art of kalamkari, the revival of handloom, how to save these Venkatgiri and kalamkari art. So, with this introduction, Appa, I request you, आपकी मर्जी, आप जिसमें भी बोले हमारे लिए बहुत फखर की बात है. I invite Mrs. Lakshmi Devi Raj to take over. Thank you. Thank you, Mateen. ये actually, बचपन से ही मुझे I was very fond of natural dyes because my dadi used to make a color out of the small orange stalk of white flowers called pariyata. So I used to be fascinated the way the color used to come out. So colors have, natural dyes have always interested me. And also I used to buy saris of kalamkari from Lipakshi. And that was the only place where one could see, and the colors of those sari used to fascinate me. So, and I had met Mr. Mulkaraj Anand quite often. He had organized an exhibition of Nelly Setna, a designer from Bombay, of her bed cover she had designed. And when I went there, Mr. Anand saw me. Yeah. He saw me come and sit with me on the stage. Why? Because I was wearing one of my most beautiful indigo dyed kalamkari with the alizarin border. After the show, mom's pops. In the show, spoke about kalamkari and how it was becoming a dying craft. As regal Zoom meeting is after the show, and I said, Mr. Anand, I would like to try my best to revive this craft because I'm passionately fond of kalamkari. He was so happy, he immediately introduced me to Mr. Venkataswamy Naidu, who national awardee for kalamkari, and his center did the best of colors, best of printing in kalamkari for years together. The first time I went and met Mr. Naidu, he said, go, go, all ladies from, like you come from the city, buy stuff and talk non and go away. Now please go. I was so disappointed. I came home. Then after a few days, I went back to him, touched his feet, and I said, I make you my guru. You have to teach me the colors. After that, I learned a lot about natural dyes
And then I started doing my work, original work, in Kalamkar. I worked with him for quite a few, about a year or so. And then in the meantime, Mr. Retaya of Weaver Service Center took me to another place called Kunavaram. On the way, I visited Pedana. I saw some work there also. I did a few things there also. Then when I went to Kodavaram, I met Mr. Ishwaru, who understood what I was trying to do. And we hit off beautifully. And I worked there for about good 8 to 10 years or maybe more. There, I used to go from the government guest house, R&B guest house, every day, hiring a taxi for the whole day and spend a few hours there and come back. He saw this and he said, Amma, if you don't mind, come and stay in our house. Why do you want to do this taxi every day and come like that? So I stayed with that family. He and his wife and children were so kind and so good to me. And he was so good, he gave me a separate table and he gave me one of his best printers to help me. So before I went to his place, I would send my stuff, my textiles, my saris, my fabric for them to boil it and apply Myrobalam gum and put it in the sun for a few days. Now, once you apply Myrobalam gum, it has to be put in the sun for a few days because that gum becomes so strong that the colors don't run when you wash. So I used to go after this was all over. I would go the first day, I would go into the huge room where all the blocks were kept. I would pick up the blocks that fascinated me at that moment, would bring out, and I'd say, don't use these till 2-3 days till I finish my work. And that is how I used to do. God has been very, very kind. I would just keep the blocks in front of my, on the table, close my eyes, and somehow some design would come and I would make a sari. Now with the printer, I had to show him the order of printing the pallu. Then we used to do the border, and then I did one block of the center and leave it so that he could finish it when I'm not there. That is how we worked for years together. And then before I left Mr. Naidu's place, I wanted to tell you something else also. Mr. Naidu was so, the workplace at Mr. Naidu was so fascinating. I wanted to do my indigo work there. So after Mr. Naidu died, I contacted Mr. Agnihotri in the center, who was connected with handlooms and handicrafts. And he helped us a great deal. We set up vats to prepare indigo. And I couldn't continue that work, unfortunately, because the local politicians and the Dhobi, after demise of Mr. Naidu, made it more into a political arena for votes and all that. So I got fed up and I left that place. So my dream of making indigo saris, I couldn't do it there. At Polavaram, I really enjoyed working with Mr. Ishwarudu. And I did a lot of work there. Other than 5 months, the 2 months of summer and 3 months of monsoon, I was always there working and designing sari. By the grace of God, nobody has come back so far to say that they have seen a duplicate of my design. God has been ever so kind to me. After all that, I also learned the names of the blocks. I remember only one name very vividly, which is the description of a bird. It's called Mutawali Hamsa. That way I learned a lot about the blocks. And then I would tell the printer the names of the blocks and he would be so surprised to see that I could talk about them. The sad part is that today, not many people know what real kalamkari is. People go in by commercial principle, they say, but it is becoming a fashionable word kind of thing. And the person who sells the stuff says it's kalamkari and people just go and blindly buy it. Very sad. This way the natural dyes
won't stay long, I suppose. Apart from kalamkari, I was also interested in fabric. So I was the first one to, otherwise kalamkari was always done on cotton. I was the first one to start doing it on silks, organdi, crepe, sanjeri. Name any fabric and I would do it. I would like you to see what I have done. This is a crepe sari, crepe silk, which I used to get from Bangalore. Now, this is on a chanderi. Now, if you notice that I have also used a very fine, small block in the border, that makes it so different to the rest of the sari. So, my printing would be doing the border and the palla. Now, this is a very special sari because the block used in this sari as the block maker was a very famous national awardee, Mr. Rukmaji, and I'm proud I used his block, and this was made at Mr. Naidu's workshop. As I mentioned earlier, the passion I had not only for natural dyes but also for various textiles, which the names of these textiles I had learned from my mother, because she would always wear cottons of different kinds in summer. So that is how I picked up the word chanderi, maheshwari, venkatagiri, and also Coimbatore. I tried my best to revive my old designs, which I used to wear during my school days and college days in Venkatagiri, and I did quite a few of them. And Mr. Jagdish Mittal has seen my work and he was so pleased. Then I have also printed on cotton from different parts of Andhra Pradesh. And one person used to bring such beautiful fabric, and I forget the name now. And I, you know, there was another place like Bobili and other places where I would get my cotton from different parts of Andhra Pradesh, because Andhra Pradesh had the largest number of looms going making cotton fabric. And apart from in the beginning, I mean, the only thing why I gave up doing kalamkari was because I was getting old and also my legs were giving me a lot of trouble. One had to go to Machilipatnam by train. There was no flight. And from there, I had to travel by car to Polavaram. And the road was so bad in the initial stages that it would give me a backache. But now the road is good, which I can travel in another 20 minutes, which I used to take 1.5 hours traveling. So now the thing is that with the traffic problem, with the traveling problem, I had to give it up. I can't climb steps, so I can't get onto the train also. It's very difficult to climb those steps and go. But I must say, Mr. Ishwaru was so kind in the beginning. He said, don't make a taxi, Amma. I'll send my car for you. So he would send his car for me to come back and work with him. So instead of that, I think it was much better to stay back with him. And his wife would cook food, special food for me with less chilies. I really enjoyed working there. And the printer who worked with me, Krishna, he was so good. All of them were very kind and very, very helpful.
And had it not been for their kindness and cooperation, I don't think I could have done so much of work in Polavaram. It is only after Mr. Iswaru passed away that I really stopped going there, because there was nobody there who was really so so warm and, you know, very personal interest in my work. He always used to say, "Amma, how do you manage to do so many designs in one day?" I don't know. He was very kind. His work was also very nice. And he understood what I wanted, and it made my clothes the way I wanted. They were printed in his presence, and he liked it very much. After this, I must tell you another thing. Another passion of mine was putting up shows. Apart from printing and kalamkari, another passion was my textiles. So I revived my old design in Venkatgiri. I have been to Ikat weaving also. I went and did my own design in sarees there also. In Puttupaka and Kochampally. Now another place where I really enjoyed working with was the weaver at Venkatgiri, with whom I could work. So he understood what I wanted, and I would show him the old designs by drawing them on the piece of paper, and he would follow them and make them. That is how I try, and I copied the very old design, because I was in school and in college in the 40s and 50s, so you can imagine how old they are. Appa, Lakshmi Appa. हाँ बेटा. आपके थोड़े से फोटोज में दिखाते रहूं क्या? आप थोड़ा सा टाइम लेना चाहें तो देखिए. मेरे फोटोज क्यों दिखाना? देखो आपका ओवर द पीरियड ऑफ टाइम. वाओ, दिस इज ब्यूटीफुल. ये इसका किस्सा सुनाना चाहूंगी मैं आपको इस तस्वीर के ताल्लुक से. कितना तस्वीर? बिकॉज यू सी, जैकी कैनेडी हैड कम टू हैदराबाद इन कनेक्शन विद द फेस्टिवल ऑफ इंडिया, एंड आई supposed to represent Hyderabadi costumes at the Festival of India in New York. Along with Jackie, Carrie Welsh, the director of the Museum of New York, was also there. Yes. So I was sort of the hostess to her, and I took her to a Paiga house where I showed her the clothes that I was planning to take. And she also chose a few, and we decided what to take to the festival. After that, we all had dinner together. Mm-hmm. And letter of thanks of dinner with my grandson in America. And apart from this, it so happened that Daki was coming to Hyderabad, and I knew at a time when it was Mukaranta Bahadur's birthday. So maine kya kiya, phone karke maine kaha mere liye char aur invitation bhejo, क्योंकि मैं अकेले नहीं आऊंगी. तो मुझे मिल गया वो इनविटेशन. एक तो था कैरी वेल्श के लिए, दूसरा था मार्टन सिंह साहब के लिए, और एक था नवीन पटनायक के लिए. उस वक्त वो अभी चीफ मिनिस्टर नहीं थे, वो अभी इंटरेस्टेड थे हमारे कामों में. खैर, हम चारों मिलके वहां गए, और ये जो तस्वीर आपने अभी देखी ये वहीं दी गई है. इट सो हैपेंड कि शी वाज सो डेज्ड विद द सराउंडिंग्स व्हेन आई टुक हर देयर. के पूरे जितने भी रॉयल्टीज थे इन बसालाजा बहादुर अली पाशा एंड ऑल, दे वर ऑल सिटिंग ऑन येलो मसनद, पीले मसनद, जो सरकारी मसनद थे. और जो दीवारें थी शामियाने की, उनके ऊपर हमा किस्म के जंगल के सीन्स थे, शिकारों के सीन्स थे. तो वो और बार बार वो अपने आप को, यू नो, शी वाज थिंकिंग हरसेल्फ, आई सेड मस्किटोज बाइटिंग यू, शी सेड नो, आई कांट बिलीव इट, I can't believe this. I can't believe it. It's like Arabian Nights. Allah. खैर, anyway, वो बहुत खुश हुई. और ये जो तस्वीर है, ये इसमें अली पाशा है लेफ्ट में, उनके बाद वो आबिद अली खान है, जैकी कैनेडी है, मैं गरीब मैं हूँ. जी जी, शुक्रिया आपा, शुक्रिया फॉर दैट लवली स्टोरी. और ये जो तस्वीर ली गई है, जेबाबा मुकरंदा बहादुर ने एक दावत की थी
जहाँ पे उनके कोई टर्किश गेस्ट आए थे, तो उन्होंने कहा था कि हम लोग अपने अपने पोशाक पहन के आए, इसमें तस्वीर में नहीं है, ना ही जो है अपना एकले ही पेशवास पहने थे, मैं अपना लहंगा वगैरह पहने बैठी हुई हूँ और मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे प्रिंसेस इसरा है। अच्छा, या अल्लाह, बस करो मतीन, क्या कर रहे हाँ ये मेरी वही साड़ी है जो मैंने आपको दिखाई, रुकमा जी के ब्लॉक वाली, और खुद मेरी वही कलमकारी पहनी हुई हूँ क्योंकि मैं ज्यादातर वही पहनती रही हूँ। और ऑर्गेंडी पे काश है, इतना खूबसूरत प्रिंट आ रहा था उसका, मैं आपसे बयान नहीं कर सकती, इतना महीन है कपड़ा, मगर फिनलेस बंद हो जाने की वजह से मैं कर नहीं सकी आगे। उसके दुपट्टे जो बनते थे लड़कियों को इतना पसंद आता था, और जब मैं काम बंद करने लगी तो चंद लड़कियों ने कहा आंटी हम किसके पास जाएंगे फिर कलमकारी खरीदने के लिए, आप इतनी अच्छी चीजें बना के दिए हमको। ये मैं हमेशा, पता नहीं अब अफसोस यही होता कि लोग ज्यादा जानते नहीं है कलमकारी के बारे में, मगर ऑर्गेंडी का इतना अच्छा बना था, इतना नफीस काम प्रिंट हो रहा था कि बेंगलोर में एक दुकान से, मतलब जो दुकान नहीं कहूंगी मैं, वो लोगों ने ऑर्डर दिया था कि डाइनिंग टेबल क्लॉथ्स और नैपकिन बनाइए, मगर डाइनिंग टेबल का बनाना नामुमकिन था क्योंकि हमारा फैब्रिक 45 इंच से ज्यादा चौड़ा होता नहीं था और बीच में जोड़ डालना हमको अच्छा नहीं लगा। ये रहा कलमकारी ऑन ऑर्गेंडी, इसको खोल के बताओ बेटा, एक एक पीस, एक एक लेयर खोलो तो पता चलता कितना नफीस काम होता था, कितना खुल के आता है प्रिंट। देखो जैसे जितना महीन ये कपड़ा है ना फिनले का ऑर्गेंडी, उस पर इतना नफीस हो जाता था प्रिंटिंग, इतना मजा आता था ये प्रिंट करने में मुझे। और ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ, ये मेरे पास लोग जब देखने आते थे और मेरे पास कलफ लगने के बाद जो कपड़े लटकते थे बाहर, उनको ले जाके दिखाना पड़ता था कि ये बनाई हूँ मैं, ये बनाई हूँ। इस तरह से मैंने कभी दुकान खोलने का नहीं सोचा, कमर्शियल तो किया नहीं था, शौक पूरा, मेरा पैशन पूरा हो रहा था बस, और अल्लाह का करम है। ये मैं, मेरी एक दोस्त ने मुझसे कहा था तुम खुद डिजाइन करती हो, तुम डिजाइनर हो, अपना एक ब्लॉग बनाओ, तो ये मैंने मेरे नाम का ब्लॉग बनाया जिसमें उर्दू में भी दस्तखत है मेरी, अंग्रेजी में भी दस्तखत। अरे वाह, जबरदस्त, छोड़ के उर्दू छोड़ के जिंदा रह नहीं सकती। अच्छा, एक और एक पैशन जो मेरा था वो शोज ऑर्गेनाइज करना, ये हैंड पेंटेड कलमकारी साड़ी है, ये एक लड़का है जो इतनी उम्दा काम करता है, और एक अभी हाल में मैंने जो एक साड़ी बनवाई थी उसे सिल्क पर ही है, वो ट्री ऑफ लाइफ बनाया था, और इतनी उम्दा उसके हाथ में आप देखिए उसकी जो ग्रेसफुल लाइंस हैं, नाम कैलाशम। ये लड़का मेरे पास पहली मर्तबा जब आया तो अपने थोड़े पेंटिंग लेकर आया था, इतने खूबसूरत थे तो मैंने कहा बिकवा दूं, तो बोले हाँ इसीलिए लाया हूँ मैडम, मेरी मदद करो। तो वो जो 200 रुपए बोलता था उसको मैं 600 रुपए में बेच के वो पूरे पैसे उसको दिए, तो ही कुडंट बिलीव इट कि उसका एक पेंटिंग जो 200 का 600 में कैसा बिकता। आफ्टर दैट ही रियलाइज हिज वर्क एंड ही रियली वर्क वेरी हार्ड, और बहुत अच्छा काम करने लगा था। अपार्ट फ्रॉम दिस पैशन ऑफ कलमकारी, आई हैड अनदर पैशन ऑफ ऑर्गेनाइजिंग शोज। ताज ग्रुप ऑफ होटल्स हैदराबाद आने से पहले एक लड़का मेरे पास आया और मुझसे पूछा कि आप हमारे लिए कुछ कर सकती हैं, हम ताज ग्रुप वाले हैं और यहाँ होटल खोलने वाले हैं, कुछ शो करना है। तो मैंने कहा ठीक है, ऐसे करेंगे, गुंबदों पे एक बेहतरीन डिनर ऑर्गेनाइज करेंगे, हैदराबादी खाना खिलाएंगे और बताएंगे। ही वॉज वेरी हैप्पी। फिर उसने मुझसे कहा आपकी फीस क्या है, मैंने कहा मेरे शहर में आ रहे हो तो मैं तुमसे फीस लूंगी, फीस की बात कभी मत करना। तो खैर वहाँ पे वो किया, बहुत पसंद आया, फिर ताज वाले आए, उसके बाद फिर और कई शोज किए मैंने। एक शो ताज बंजारा में जो पहला शो किया, वहाँ पे मैंने वहाँ एक वो उसको बुरुड़ को बुलवा के वहाँ पे मैंने नौबत खाना बनवाया और नौबत लगवाई थी,
तो ये बताने के लिए कि हमारे पास क्या क्या होता था हैदराबाद में और हम क्या करते थे। अब आजकल हम नौबत खाना नौबत नहीं बजाते, हम शादी खाना में जाके किराए के बड़े बड़े धूम धमा के करके आ जाते। अब आजकल के शादियां शादी नहीं लगती, मुझे तमाशा और मेला लगता है। एनीवे खैर, तो और इसी तरह से मैं काफी शोज करती रही, और जो मेरा आखिरी शो बड़ा जो किया मैंने फलकनुमा में किया था, जहाँ पे मैंने पाएगा वालों के दूल्हा दुल्हन को बिठा के मसनत पे, और उनका जो शो किया था वो इतना खूबसूरत गया। खवाल को बिठा के दूल्हा आते वक्त आया बना आया गवाया, इन्हें पूरा तो इतना अच्छा माहौल बन गया था। और उनका चीफ गेस्ट कौन था पता? सिमोन पेरेस, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इजराइल। दुल्हन के कपड़े हाथ में लेके यकीन नहीं कर सक रहा था, इतना वतन कोई पहन के चल भी सकता है? ये तो इतने खूबसूरत कपड़े थे, उसमें सेमी प्रेशर स्टोन लगे हुए हैं, मोतियां लटक रहे हैं, वो उठाया, हाउ डज शी वॉक इन इट पूछा था। एंड देन ही आस्क्ड मी हाउ मेनी मंथ्स आई हैड टेकन टू डू द शो। सो मिस्टर वीर विजय सिंह इंट्रोड्यूस मी टू हिम एंड सेड आई जस्ट गेव हर द प्लेस अबाउट एन आवर बिफोर यू अराइव्ड सर एंड शी हैज डन दिस। देखिए ये फोटो, ये मैं और मेरी बहन है जी, मेरी छोटी बहन है। अरे लवली, अन्नु की वालदा है। अच्छा, वो इतनी खूबसूरत थी और इतनी खूबसूरत थी और गोरी थी, हम जब कपड़े लेने जाते थे तो अम्मा बोलते थे बेटा ये मुन्नी गोरी है उसके लिए ये ले लेंगे, मतलब ये कि मैं काली हूँ। यूसी आप ये नहीं कहती थी तुम काली हो कम रंग हो, मुन्नी गोरी है बेटा उस पर ये रंग जचेंगा ये ले लेंगे, तुमको क्या होना तुम ले लो, मतलब ये कि तुम काली पीली हो जो पहनना हो पहन लो। बेहद खूबसूरत थी मेरी दादी के जैसा, बड़ा खूबसूरत रंग था मेरी बहन का। बहुत दिलचस्प किस्से हैं आप आपके, बहुत दिलचस्प किस्से। जरा सा मसनत के बारे में बोलिए ना आप, और ये जैकी कैनेडी जो बोले व्हाट इज लाइक अरेबियन नाइट्स, वो कोई साहब मिस कर। मसनतों के अलावा वो दीवारों पर शिकार के सीन दिए वो जो थे शामियाने के, उसके अलावा मुकुंदा बहादुर के काइंडनेस कहिए कि हम दोनों को अपने लेफ्ट पे बिठा के रखे थे पाशा, और वो पूरा माहौल देखकर परेशान थी। मैं नहीं समझती कोई अमेरिका में ऐसी खत्म की चीज कभी देखी होंगे ये लोग, तो उसके आंखें चौंधिया गई थी गालिबन बिचारी की। तो एक तो मसनदों पे ये लोग बैठे हुए थे, और पोशाक जो हर एक के जिस्म पे थे, शेरवानी और रूमी टोपी और ये सब जरा अलग अलग लगा ना उसको। और पाशा जो है मुंह पे हाथ रख के मेरे से बात कर रहे थे क्योंकि सबके सामने, और मैं भी मुंह पे हाथ रख के जवाब दे रही थी क्योंकि बचपन का साथ था हमारा। मसनत का ये था, आई थिंक मसनत जो है शादियों के मौके पर हर शादी में निकाली जाती थी हर घर में, जिनके भी पास मसनत थी। अगर नहीं होती मसनत तो किराए की मसनत लाके दूल्हे को भी बिठाते थे मर्दाने, शादी के बाद दूल्हा दुल्हन भी मसनत पर बिठाए जाते थे। और शादी का अलग अलग तरीका होता था ना पहले, के ये शादी में जो दूल्हा दुल्हन को सामने बिठा के पहली दफा आईने में शक्ल दिखाई जाती थी, तो ये सारा कुछ अलग अलग कस्टम से। मगर वहाँ पे तो सिर्फ यही था कि पी और सरकारी खानदान के जो थे पीले थे मसनत, हम और लोगों के मरून रंग के ये लाल रंग की मसनत होती थी, मगर पीले नहीं, पीला सिर्फ आसरदाई खानदान के लिए था। आपा और कुछ दिलचस्प आपके बताएं त्योहार वगैरह के बारे में? मसनत पे जो काम होता था काचो का जी, मियां के खानदान वाले बनाते थे, वो
वैसा काम मैंने समय से कहीं ज्यादा बाहर हुआ है, जहाँ पे और अब तो नहीं होता, मगर पहले सांचा जरी लाया, कलाबत्तू और तरी आती थी पहले, जिसको इस्तेमाल किया जाता था, और मसनत जो बन जाती थी सालों साल चलता था, कभी काला नहीं पड़ता था। तो अब पता नहीं और वो जो दूल्हा दुल्हन को जो बिठाते थे दुल्हन, वो एक जैसे मसनत जैसे बनाते थे, मैं वो शो में भी बनवाई थी, मुझे नाम याद नहीं आ रहा है सफर, वहां डंडा पेशगी, डंडा पेशगी राइट, डंडा पेशगी मसनत याद है, डंडा पेशगी का नाम, डंडा पेशगी देख के सिमोन पेरेस परेशान था, ये क्या है, मैंने कहा सिर्फ शादियों के मौके पे इस्तेमाल होता है, और फिर वहां सबको समझाना पड़ा था कि डंडा पेशगी जो है सिर्फ शादी के मौके पे, ये मैंने दिल्ली में हैदराबाद फूड फेस्टिवल जब किए थे हम टूरिज्म के तरफ से, तो वहां पे भी मैं डंडा पेशगी लगवाई थी और बादाम की जाली के पैकेट बनवा के बिकवाई थी, लोगों को बताया था कि खास हैदराबादी मिठाई है, इतना उमदा बना था कि पाकिस्तान के एम्बेसडर जो थे, जिनको मैं रोडा मिस्त्री के पास मिल चुकी थी, हर रोज आते थे, और मैं पहले दफा जब वो तशरीफ लाए तो मैं उनसे जाके उनकी खातिर करने लगे, कहने लगे बीबी मैं तो रोज आया करूँगा पूरे 15 दिन, तुम खुदा के लिए अपना काम खुद करो, मैं जो जो मालूम है जो जो लूंगा, जो नहीं समझ में आएगा तुमसे पूछ लूंगा और खाऊंगा, रोज मैं एक नए दोस्त को लाया करूंगा खाना खाऊंगा। चलन है और मसनत का है, ये सिर्फ हैदराबादी घरानों में होता है या कायस और हिंदू सबके, तो पूरे हैदराबादी घरानों में होता है मसनद लगाना, तो हर एक होता है, चाहे हिंदू घर हो मुस्लिम घर हो, दूल्हा दुल्हन जहाँ पे शादी हुई घर में मसनद निकलना जरूरी था वो। और हैदराबाद कल्चरली इतनी हम लोगों में एक ही जैसी चीजें थी, जैसे मैंने कहा जेवर हमारा वही नथ लच्छा सतलड़ा करणफूल, हिंदू भी वही पहनते हैं मुसलमान भी वही पहनते, तो हैदराबादी जेवर एक ही किस्म का, मसनत पे दूल्हा दुल्हन को बिठाने का तरीका एक ही, गोटा भी गोटा किनारा भी वैसी होता था, मगर सिर्फ ये था कि यहाँ खड़े दुपट्टों पे लगता था, यहाँ लहंगों पे लगता था, फर्क इतना ही। और कोई त्योहार के बारे में बताइए आप। त्योहारों का तो मैं आप बोले थे, मैं सोची थी फिर संजय शायद नहीं पूछोगे, पहले त्योहार हमारा शुरू होगा ना जनवरी से, तो संक्रांत तो ये था कि घरों में लड़के ज्यादातर पतंगबाजी में लग जाते थे, और हमारी वालदा जो थी, हम घर में देखा है कि तिल के लड्डू, छोटे स्टील के कटोरी में एक लड्डू रखा जाता था और उसके साथ एक चोली का खन, पहले जमाने में ब्लाउज पीस साड़ी के साथ वोवन नहीं आते थे, खन कह के बिकते थे, तो एक चोली का खन और एक कटोरी के उसमें तिल और लड्डू रख के अपने दोस्तों को मधु करके देती थी, ये एक तरीका था। दूसरी ईद जो होती थी उसके बाद दशहरा दिवाली जो बड़ी ईदों में मानी जाती है, दशहरा स्पेशली हम क्षत्रियों के लिए बहुत ही बड़ी ईद है, जहाँ पे हम हथियार की पूजा करते, हमारी सवारी की पूजा करते और किताबों की, लक्ष्मी की दिवाली पे करते, किताबों की पूजा दशहरे पे होती थी, एक दशहरा वैसे। दिवाली पे ये था, मुझे अच्छी तरह से याद है हमारे बचपन की दिवाली, जब पूरे घरों में दिए जलते थे, ट्यूबलाइट और ये तमाशे की लाइट नहीं लगते, और हम लोग खाना वाना खाने के बाद रात में ड्राइव पे ले जाते थे पुराने शहर में, और पूरी दुकानों के आगे मौज के पत्ते वत्ते लगे हुए, दिए लगे हुए, इतना खूबसूरत लगता था मंजर, मैं बयान नहीं कर सकती। और दिवाली के बाद आती थी दूसरी और ईद। हाँ, दशहरे के टाइम पे एक और एक बात होती थी, वो ये कि हम लोग नए जोड़ कपड़े पहनने के अलावा भी, खाने के अलावा एक और एक बात होती थी, हमारे नौकर बत्तमा खेलते थे, तो जो मेरे क्लासमेट्स को मैं दावत करके खाने पे बुला मधु करती थी कि आओ देखो कैसे हमारे नौकर बत्तमा खेले, घर के फूलों से। एक छोटी दूसरी बात ये थी कि हम उसके बाद गणेश चौथ भी होती थी हमारे पास, गणेश बिठाए जाते थे घर में, लेडीज आते थे, मम्मी के दोस्त वगैरह, चाय पानी होता था, बातें होती थी और भजन पूजन होता था, और आखिरी दिन जिस दिन विसर्जन होता था वही घर में छोटे मिट्टी के गणेश बिठाए जाते थे, हौद में डालते थे, ये सब होता था, जो आजकल
ऐसा हुआ था, बाल गंगाधर तिलक का बोलना ये था कि ऐसा तमाशा करो नहीं था, उनका मतलब ये था हम उस वक्त दंगे आजादी में लगे हुए थे, हमको हमारा मुल्क आजाद कराना था, अंग्रेज हमको गिरफ्तार किए जा रहे थे, तो अंग्रेजों से बचने और मिल के बात करने का उन्होंने कहा कि ऐसा करो आप 10-12 लोग इकट्ठे हो जाओ और गणेश पूजा करते वक्त ये सब बातें कर लिया करो, क्या करना है, आगे किधर जाना है, क्या है, ताकि वो लोगों को आपकी मराठी जबान तो समझ में आती नहीं, आप लोगों को कोई पकड़ के लेके नहीं जाएगा। तो वैसे छोटे छोटे ग्रुप बनाने कहा था, कि जो आजकल का जो तमाशा हो गया ये बनाना जरूरी नहीं। बहुत अच्छे आप एक स्टोरी मेरे को बताते थे कि आपको साल में 4 नए जोड़े बनते थे आपके। हाँ बोल रहे ना, भी दो त्योहार पूरे खत्म नहीं हुए, ये हो गया तो हमको 4 नए जोड़े पहनाए जाते थे, दशहरा, दिवाली, ईद उल फितर और बकरीद। और हमारी वालदा का कहना था, और अच्छा मैं हमारा गेट कीपर चौकीदार जो था क्रिश्चियन था, तो उसकी बेटी के साथ हम खेलते थे, तो वो जब जा रही थी चर्च को तो मैंने मम्मा से कहा मैं जाऊँ उसके साथ, जाओ बेटा कैसे कृष्णा कैसे क्राइस्ट। तो हमको इस तरीके से पाला गया कि मजहब में भेदभाव कभी नहीं रखा गया था, तो हम क्रिश्चियन अलग समझे ना, हम कभी मुसलमान अलग समझे, हम लोग सब इंसान थे। अब आजकल इंसानियत खत्म हो रही है, बस अफसोस की बात तो ये है। हाँ 4 मम्मा का ये था कि एक जो बीमार हो गए थे, तो मैं उस दिन शायद कोई एक ऐसी साड़ी लपट के खाना खाने बकरीद का या रमजान के खाने के लिए जा रही थी, तो मम्मा ने देख कर कहा क्या हुआ साड़ी नीला है, नई साड़ी नहीं है, है अम्मा, तो फिर सब दिन चंगे ईद के दिन नंगे क्यों जा रही है ऐसे, चल जाओ पहन के जाओ नई साड़ी पहन के जाना। अब उसके बाद मेरे वालदा के इंतकाल के बाद भी मैं कई साल तक चारों ईदों को नए कपड़े पहनी हूँ, अब मेरे अंदर दम नहीं है, ना जाती हूँ ना खरीदती हूँ, वो बात और है। एक और बात मेरी वालदा की मैं आप लोगों को बता दूँ, एक दफा इत्तेफाक ऐसा हुआ हम लोग कहीं गए हुए थे, वहां पे कुछ लिखना था तो मेरे बैग में कलम नहीं था, तो मेरे मदर ने कहा तुम पढ़े लिखे होते बेटा तो तुम्हारे बैग में एक घसा पिटा लिपस्टिक और गंदा कपड़ा कागज नहीं होता था, मुंह पोछनी कलम रहता था, तो अब आप हर बैग में कलम रखने शुरू किया। मैं मतीन ऐसा जितनी मेरे से बकवास कर रहा थी जाओगे सारी उम्र बकती रहूंगी मैं। आप नहीं थके तक हम नहीं थकते, आप अगर थक गए बोले तो जब क्वेश्चन एंड आंसर पूछेंगे तो मेरी बकवास सुन के ये लोग सब थक गए होंगे ना। नहीं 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 आपको अच्छा आपा खान छुब्बा उसके बारे में कुछ बोल सकते हैं, खान छुब्बा जो तोशे जाते थे सुना। देखो बीबी वो एक चीज जो मेरे बकौल मेरी नानी के मेरे अंदर जनानी चीजें जो नहीं है, एक तो सीवन का शौक, एक पकवान का शौक कभी नहीं था, ना अभी भी आता है पकाना मुझे, ना सीना ना परोना, बल्कि मेरे को तो क्लास में डांट पड़ती थी मिस काओ जी डांटते थे कि तुम हेमिंग बराबर नहीं करती, मेरे को आते ही नहीं, मेरे को सुई हाथ में लेने का शौक कभी था ही नहीं, तो मैं क्या, गाड़ी चलाने का शौक था, तो नानी बोलते थे आओ तो मर्द बनते बनते औरत बन गई तेरे अंदर सारे खसरते में लड़कों वाले। उनके साथ एक और एक आदत पड़ गई थी मुझे, नानी अक्सर हर दूसरा जुमला उनका कोई ना कोई मुहावरा होता था, तो मैं मुगनी तबस्सुम साहब प्रोफेसर मुगनी तबस्सुम साहब के पास ऐवान आली में अक्सर जाया आया करती थी, तो शायद मेरे मुंह से भी एक दो निकले होंगे मुहावरे, तो कहा आप इतने अच्छे मुहावरे कहती हैं और जो आजकल सुनाई देना मुश्किल है, आप इनको लिखा कीजिए, काश के मैंने अपने बड़ों की बात सुनी होती और लिखना शुरू किया था, अब जमा कर रही हूँ। वैसे ही मुझे महबूब हुसैन जिगर साहब सियासत वाले कहा करते थे बीबी आपके उर्दू अच्छी है आप लिखा करो, अब 1964 से कहानियां लिखना शुरू करी, तो अब सोचती हूँ कि सारी उम्र बेकार गुजरी, काश के उसी वक्त लिखना पढ़ना शुरू किया होता तो शायद आज हम काबिल हो जाते। बड़ों के बात नहीं सुन के आप पछता रहे। बहुत दिलचस्प आपकी बातें हैं आपा।
पहनने में जूतों का क्या रोल था या चप्पलों का क्या रोल था? पहनने में जूते और चप्पलों का क्या रोल था? नहीं, जूते और चप्पलों का तो रोल ये था कि जहाँ पे जैसे मस्जिद में होता है वैसे मंदिर में होता है कि जूते उतार के, जब लड़कियां तैयार होती तो चप्पलों का रोल क्या होता है या जूते अलग? नहीं नहीं, पहले कपड़े चप्पल नॉर्मली अक्सर लोग घर में पहनते हैं, मगर जब बाहर जाते थे तो जूते पहनने लगे। मगर लड़कियां नॉर्मली भी, अभी जैसे मेरे वालदा वगैरह के उम्र के लोग उस जमाने में भी अच्छी चप्पलें पहनते थे, जो और घर में पहनने की चप्पल अलग होती थी, बाहर जाते हुए पहनने की चप्पलें उनके अलग होती थी। वैसे अब लोगों के साथ साथ अब हम भी जब छोटे मोटे हील्स पहनने लगे तो हमारे भी चप्पलें अलग हो गए, मगर हम कभी बंद जूते नहीं पहने साड़ी के साथ, क्योंकि साड़ी के साथ बंद जूता बड़ा बदनुमा लगता है, अच्छा नहीं लगता, जेबा नहीं देता। और वैसे ही मैं एक और बात बताना चाहूंगी मतीन आपको, वो ये मैं नहीं समझती किसी ने कभी किया है ये काम। यहाँ पे खैरताबाद में निर्मल इंडस्ट्री का काम होता था और वहाँ पे लोगों में से मेरे को बड़ा ताउन मिलता था, मैं पुरानी डिजाइन यहाँ वहाँ बनवाना, मैं अपने जूतों के हील्स निर्मल से, निर्मल डिजाइन से पेंट करवा के जॉन ली से जूते बनवा के पहनती। ओफो। साड़ी मैच करना, स्पेशली पैठनी पल्लू पहनी तो हाँ, एक सिल्वर पैठनी पल्लू था जिसके लोटस बने हुए थे लाल रंग के, तो वो भी मैंने बनवाए थे हील्स पे, और काफी बनवाए थे। एक और एक था जो लाल रंग का हील जिसपे मैंने पत्ते बनवाए थे गोल्ड रंग के, तो इस किस्म से काफी मैं वहां पे भी मेरे अपने डिजाइन चला के बनवाती थी, और वो लोगों का बड़ा ताउन होता था, बोलते ये क्या है दीदी, मैंने मेरे को ये काम की चीजें हैं, उनसे नहीं बोलती थी कि मेरे जूती के हील्स हैं। अगर मैं बोलती तो वो लोग समझते थे मैं पागल हूँ। काम करे आप। और एक हील थी जो मैं खरीद के लाई थी बेंगलोर से, जिसपे हरे हरे रंग की हील थी, उसमें हरे नग लगे हुए थे, इतना खूबसूरत था वो। तो यहाँ जॉनली मेरे लिए बड़े अच्छे चप्पल बनाता था, जैसे जब जैसे चाहो बनाता था, वो चप्पल मैं पहनी हुई थी। और जब जैकी कैनेडी को छोड़ने गई एयरपोर्ट पे, इत्तेफाक से कुछ एक शिफॉन साड़ी वो एक ग्रीन रंग की पहनी थी, वो चप्पल पहन ली, हम दोनों बैठे बात कर रहे थे अंदर रूम में बिफोर द फ्लाइट अराइव, टेकन हर टू द वीआईपी लाउंज, तो वहां पे उसकी नजर मेरे जूते पे पड़ी और फौरन मेरे हील्स को हाथ, अपने पास अपन जूतों को हाथा नहीं लगाते, उन्होंने मेरे हील देख के बोले ओ हाउ ब्यूटीफुल। मुझे ताज्जुब हुआ कि प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका की बीवी मेरी जूती के हील्स को हाथ लगा रही, अल्लाह का दुर मैं। रॉयल्टी का तो ये था ना कि उनके हर चीज इतनी हिफाजत से रखी जाती थी, उनके जूते अलग, उनके महबूब अली पाशा का तो मशहूर था कि एक दफा पहना हुआ कपड़ा जोड़ा फिर कभी दोबारा नहीं पहनते थे। इसीलिए आप लोग चौमहला पैलेस में देखेंगे, निजाम म्यूजियम जहाँ बना हुआ है वहाँ आखिर में सरकार का बहुत बड़ा वार्डरोब लगा हुआ है, जो उस जमाने में हाथ से लिफ्ट की जैसा लेके सामान ऊपर जाया आया करता था। वहाँ पे भी, वहाँ पे लास्ट टाइम जब ये निजाम म्यूजियम के जमाने में मेरा काफी वो हिस्सा मैंने काफी जमाया है, जहाँ पे प्रिंस दुर्रशवा की एक भारी साड़ी लगाई है मैंने, और वहाँ पे मेरी वो निर्मल मेरी कलमकारी की साड़ी लगी हुई है जो मैंने दी है, वही साड़ी जो मुल्कराज आनंद को पसंद आई थी, जिसमें जबरदस्त काम करा हुआ है इंडिगो का और एलिजरीन बॉर्डर है, वो वहाँ म्यूजियम में रखी हुई है वो साड़ी। आजकल देखा जा रहा है कि जो शादी की दुल्हन होती है उस पे लाखों का खर्चा मेकअप करवाने में लगा रहे हैं, ये उस जमाने में मेकअप का क्या रोल? हमारे जमाने में मेकअप क्या होता था, लड़कियों को मिर्ची लगाते थे या पान खिलाते थे। अब आजकल चार घंटे तो हजामत बनाने लड़कियां ब्यूटी पार्लर में बैठती हैं, वापस आती हैं उनका चेहरा बिल्कुल बदल जाता है, क्योंकि वो जो असल है वो तो है नहीं। हाँ। दूसरे दिन मुंह धोकर मियां को कितना डिसअपॉइंटमेंट होता है या खुशी होती है क्या मान।
खूबसूरती में इजाफा करने के बजाय बदसूरती हो जाती बाद में दूसरे दिन। आपा अगर कोई आपसे सवाल पूछना चाहे तो आप बोले सवाल। जरूर जरूर। मनप्रीत, वुड यू लाइक टू ओपन इट सो दैट पीपल कैन आस्क क्वेश्चंस? जरूर। अनम्यूट योरसेल्फ। फूलों की ज्वेलरी का क्या होता है, जैसे जूड़े से? एक बात मैं मेरा खत्म कर दूं, एक जुमला देके। जी जी। जैसे जैसे जेवर में हम लोग मोती का इस्तेमाल, हीरे का इस्तेमाल करते थे, नथ पहनते थे, लच्छा पहनते थे, वैसे फूलों का जो जेवर होता था दूल्हा दुल्हन का, वो भी कॉमन होता था हिंदुओं का। मतलब वही डगला पहनते थे, वही हार पहनते थे, वही हाथों में गजरे पहनते थे, और सेहरा भी वही दूल्हा का वैसे होता था दोनों का, तो ये भी कॉमन था। और ये आजकल पता नहीं सेहरा पहन रहे नहीं पहन रहे, आई डोंट नो। हाँ पूछो बेटा, क्या पूछना है? संगमित्र अंकल प्लीज अनम्यूट यू। म्यूटेड। Lakshmi ji, it was so so wonderful to hear you today. Mateen, I must say, I had been paying quite a few visits to her place earlier, and one of those visits, do you remember, Lakshmi ji, the day I took photographs of all your saris and all that you had put up, and I took photographs, you remember, including your signature, that signature which you showed just now. I took photographs of all that, and I really loved doing that. And then, I had picked up a sari and one or two other items from Lakshmi ji, and that quality is something you don't get in the shops. It was so good. I mean, I still have those items which I picked up from Lakshmi ji. And Mateen, you always tell me about the Apnavatan and the song. And it is Lakshmi ji who is responsible for that song, in the sense that she is the one who found that song in a newspaper. And she told me that this is so, so suitable for Apnavatan. Lakshmi ji, you remember? Oh, I sat with you. Yeah, and because it was written in Urdu and I cannot read the script, she read it out to me and I said, oh my, Lakshmi ji, this is so suitable for Apnavatan. And that's how that song it, the way you sang it, I can never forget it. Okay. Thank you for saying that. And one more thing, that Nirmal Industry place in Khairatabad, oh, I had been there so many times and also purchased certain items. And I think that closed down at some point. It had closed down. They are now doing it in a different area altogether. They are not trying to revive the old thing. They only make Tirupati Devasthanam ke murtiyan in the Lambamya. They don't make anything beautiful. In fact, I had given them a few ideas, like I may do telephone books ke covers banani. With and also small notepad ke covers banane, so that with initials, jaise mera apna khud notepad ho, to uspe L initial bana raha, to I can put it in that and carry it with me. Wo mera mere telephone book ke liye bana ke diye, mere ko pad bana ke diye, magar bechne ke liye kabhi nahi bana. So that is rather sad. Then I had given them a design of a trolley which I have in wrought iron, and like Ajit Singh said when he was connected with industry, "Arey bhai, ko sharab rakhne ka bhi intezam karo." So I had asked them to make a small area where they could keep their whiskey bottles and all that. So wo trolley bhi nahi bana rahe, kaam ki cheeze kuch nahi ban rahi thi. I don't know what they are doing now. Thank you, Mateen. Lakshmi Raj ji, thank you so, so very much for addressing us. It has been our pleasure and honor to, listen to you. Long back, about 15, 20 years back, I was sitting next to you and I knew that you are Lakshmi Raj, but I didn't know the Lakshmi Raj. And you were so sweet, so nice. You ta-
talked to me. You initiated the conversation. Today, you are, I mean, I'm getting goose pimples that today I could hear you. You are an epitome of humility. I mean, we are blessed. I would love to thank Mateen for giving us this opportunity to see a living legend who talks to us in such a matter-of-fact way. So humble, you have given that message to me and to the future of our country. Be humble, be humble. आपने इतना कुछ किया है, इतना कुछ हासिल किया है, but आपकी नम्रता, आपकी भव्यता मेरे को बहुत ही पसंद है. शुक्रिया, thank you so much. Thank you so much. Thank you. लक्ष्मी अपा, आप ये हमेशा बोलते ना, वो उर्दू जबान फिरका वाला जबान नहीं, उसके बारे में जरा बताओ आप. दीदी आप लोग, एक बड़ा अच्छा प्रोग्राम आता है वो देखा करो, डीडी उर्दू पे, और पेश कौन करते हैं, एक हिंदू लड़की है कामना प्रसाद जो पेश करती है. क्या उर्दू बोलती है, क्या तलफ़ुज़ है उस लड़की का. एनीवे तो उससे आपको पता चलेगा कि उर्दू कैसे पैदा हुई दुनिया में, हैदराबाद हिंदुस्तान में अमीर खुसरो के जमाने से. हिंदी जो है, उर्दू में जो है फारसी के अल्फाज भी हैं, मगर उसमें संस्कृत भी है. अगर भगवद गीता पढ़े हैं तो पता चलेगा कि 10वें अध्याय में पहले उसमें है जहाँ पे क्षमा परवाने का जिक्र है, जो जिक्र आता है हमारी शायरी में, वो भी भगवद गीता से. तो उर्दू में आया कहाँ से, संस्कृत से आया, हमारी ब्रज भाषा से आया है, फारसी से आया है. ये बड़ा खूबसूरत कॉम्बिनेशन है ब्यूटीफुल लैंग्वेजेस का. और उर्दू हमारी मादरी जबान से मतलब ये है कि हम बचपन से सुनते आए हैं, इसीलिए ये हमारी मादरी जबान है. और इतनी खूबसूरत जबान है जिसमें हर जबान के आमेजिश है. फारसी है उसमें, उसमें ब्रज भाषा है, उसमें हिंदी है, उसमें संस्कृत है, उसमें अरबी है, उसमें अरबी बहुत कम है, फारसी ज्यादा. अपा उसका नाम उर्दू का नाम मतलब लश्कर है, लश्कर मीन्स. नहीं, ऐसा था ना, एक जमाने में यहाँ पे जो लोग आते करते थे बिजनेस के लिए, तो अफगानिस्तान से भी आए, बाहर ममालिक से भी आए, तो लश्कर आता था ना, फौजें आती थी, इसीलिए लश्करी जबान बनते चले गए, क्योंकि लोगों को आपस में बात करने के लिए कॉमन जबान होना था. तो इस तरीके से उर्दू पैदा हुई है. तो उर्दू मुसलमानों की जबान नहीं है, ये उर्दू हिंदुस्तानियों की जबान है, हिंदुस्तान की जबान. जी, अब जीनत से कुछ सवाल पूछना चाहेंगे आप. जीनत खान वांट्स टू आस्क अ क्वेश्चन. जीनत, वेलकम. लक्ष्मी आंटी, इट वाज सो एंजॉयबल टू हियर योर स्टोरीज, एंड इट फेल्ट लाइक बीइंग ट्रांसपोर्टेड बैक इनटू दैट वर्ल्ड ऑफ एलिगेंस एंड चार्म एंड अ डिफरेंट एरा ऑल टुगेदर. I just had a very, not a very major question, but I really like the photograph of you and your sister. And I wanted to know when it was taken and what sort of saris you were wearing and at what age you all started wearing saris in those days. Oh God, I started wearing saris at the age of 11. Oh, 11? Not yeah. Even when you, that is like so young. 11? No, not even a teenager. What I am wearing is a Gadwal sari. In this photo, it's a Gadwal? Yeah. And your sister? She's wearing a cotton net sari with sari border. It almost looks like a European outfit, your sisters. I know it's a sari, but it's a... Somewhat European. In sari, the way she's dripped it. Okay. And the zamane ke sleeves yahan yahan tak pehante bhi the. Achha, it's very elegant. Elbow tak ka tha, ya, ye 1959 ki tasveer hai. 1959. And there's one photo of yours where you're wearing something with a lace covering your... Is it a lace? Chantilly lace ki sari hai. Chantilly lace, okay. So did your fabrics come from Europe? Or what, in those days? The lace and the net, did they come from Europe? Yeah, we milta tha chantilly lace. Uh-huh. Used to get, okay. Kya hota tha, Madras mein, convents mein banaya bhi jata tha. Oh. कॉन्वेंट में नंस जो थे बनाते भी थे.
That's interesting. बनती थी यहाँ पे भी, अभी भी बनती है. एक जगह है ऑन द वे टू वारंगल और भुनगिर, उससे पहले एक जगह है जहाँ पे एक कॉन्वेंट है, वो मैं गई हूँ, देखी हूँ. फादर कोलंबस इटली से आता है, वहां पे ऐसी खूबसूरत एम्ब्रॉयडरी होती थी, बेड कवर ले बनवा के ले जाता था. वहां मैं देखी हूँ हैंडमेड लेस भी बनता था. दिस आई एम टॉक अबाउट 20-25 साल पहले मैं देखी हूँ. वो जगह है नहीं है खुदा मान. Yeah, unfortunately, yeah. और एक चीज मैं आपको दिखाना चाहूंगी, दिख रहा? We can't see. ऊपर उठाइए आप, थोड़ा ऊपर उठाइए. हाँ, हाँ. मेरा बेटा है ये, हिमरू की शेरवानी पहना हुआ. माशाल्लाह. और ये सामने खड़ी ही कौन है? मेरी अन्नू माँ है. Lovely. मेरे दोनों बच्चे मेरे. और ये जो जो साड़ी मैंने पहनी है, ये सैटिन सिल्क साड़ी. जी लग रहा है. आप थक गए होंगे, एक घंटा हो चुका है, लेकिन हमारा दिल तो भरा नहीं है. आपका लाख लाख अल्लाह का लाख. जाओ छोड़ के अभी ना जाओ छोड़ के, कि दिल अभी भरा नहीं. आने वाले जनरेशन. थैंक यू सो मच लक्ष्मी जी, इट वाज सच अ प्लेजर लिसनिंग टू ऑल दोस ओल्ड स्टोरीज. थैंक यू, आई डोंट हैव वर्ड्स टू थैंक यू रियली. लक्ष्मी आंटी, वन लास्ट क्वेश्चन. द क्वेश्चन इज के व्हाट इज लक्ष्मी आंटीज एडवाइस टू द न्यू जनरेशन ऑफ आवर्स, के व्हाट थिंग व्हिच शुड वी शुड वॉच आउट फॉर, और her thoughts on the young generation and what we should be doing. बोलो. वो ये कि ये आप लोग जो तरक्की कर रहे हैं साइंटिफिकली, वाकई तारीफ के काबिल है. और दूसरी बात ये है कि तालीम के हद तक का जितनी जुबानें सीख करके सीखना चाहिए. मैं ये नहीं बोलती कि मेरी उर्दू है तो आप उर्दू सीखो, अंग्रेजी सीखो. मैं बचपन से, चूंकि आई वॉज फॉन्ड ऑफ लैंग्वेजेस, मैं 10 साल या 12 साल की उम्र में मैं घर में तेलुगु सीखी हूँ, पढ़ना लिखना. मैं आई नो मराठी, आई नो हिंदी, आई नो उर्दू. ये तीन इंडियन लैंग्वेजेस आई कैन, और तेलुगु. ये तो चार इंडियन लैंग्वेजेस हैं. उसके अलावा मैंने डिप्लोमा किया है फ्रेंच में. तो लैंग्वेजेस जितने आए उतने काम आते. और आइंदा के नफल के लिए मैं ये बोलूंगी, अलावा इंग्लिश के अपने खुद इंडियन लैंग्वेजेस भी कुछ सीखने की कोशिश करो, क्योंकि जब आप ट्रैवल करते हो तो आपको बहुत काम आती हैं ये चीज़ें. और लोगों के हम ख्याली हो जाती है उसमें, कि आप बात चीज़ें उनको कहने के समझ में आ जाती है आपके. तो ये अच्छी बात है, ये आपका जहन काम करता है. और ये ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ इंग्लिश ही होनी चाहिए, क्योंकि हम कोई अंग्रेज तो है नहीं. अंग्रेजों के जमाने में इतना इंग्लिश का बोलबाला नहीं था जो अब हो गया है. हर जुबान आनी चाहिए आपको, और हिंदुस्तानी जितनी जुबानें सीखो आप, उतने आप ज्यादा खुश रहोगे, ज्यादा अच्छा लगेगा. लक्ष्मी आपा, एक लास्ट आपसे पूछना चाहूंगी. आप अक्सर बोलते हैं कि बच्चों का खाना, जैसे आजकल जो फैशन हो गया है खाने में, उसके बारे में मैं आपसे बहुत सुनी हूँ, और मैं चाहती हूँ कि हमारा ऑडियंस भी सुने वो बात. बाद में आप लोग मुझे गालियां नहीं दिए तो सुना देती हूँ मैं आपको. बिल्कुल नहीं देंगे. वो ये कि देखो, हर मुल्क की अपनी गजा होती है, और वो उनके माहौल के लिहाज से, उनकी सेहत के लिए, उनके आबो हया करने, और उनके अपने तरीके अलग अलग होते हैं, हर मुल्क के होते. वैसे अपने पास दाल, चावल, रोटी, सब्जी, ये हर घर में बनता, हर जगह बनता, हर कोई खाता है. ये क्यों बने? हमारे पुरखे जो थे पागल नहीं थे, वो सेहत को नजरअंदाज नहीं करते थे. वो ये सोचते थे इस दालों में ताकत होती है, ये खाना जरूरी है. अब ये बात और है कि हम कभी पिज्जा खा लिए, वो खा लिए, कभी कभी खा लेना ठीक है शौकिया, मगर जो अपनी अपनी असलियत हमको नहीं खोना चाहिए, चाहे वो जुबान की हद तक हो, चाहे पोशाक की हद तक हो, चाहे खाने पीने की हद तक हो. इंसान को अपनी असलियत नहीं खोनी चाहिए,
वो उन्हें तो यही होता, कौवा चलने गया हंस की चाल ना कौवा, कौवा रहा ना हंस, हंस बनता था। आपा और एक सवाल है, मिस्टर मीर अली सियाटल से हाथ उठाए हैं, जरा उनका सवाल सुन लीजिएगा। बोलिए। Can you tell us something about Himru, please? About? Himru. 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 Himru जो है, actually I wonder if you know that Aurangabad was also a part of Hyderabad Nizam's dominion. Now in Aurangabad we used to make Himru and also Paithan. In Paithan we used to make Paithani sari. This was our original thing. Now Himru जो है, Himru में shawls बनते थे, Himru के bed covers बनते थे, और Himru by the yardage बनता था। जैसे अभी मैंने जो तस्वीर दिखाई मेरे बेटे की, Himru की शेरवानी है, तो हमारे पास शेरवानियों का बड़ा रिवाज रहा है, और Himru का शेरवानी के लिए we used to use a lot of Himru for शेरवानी। I remember when I got married, my father had ordered a bulk of white Himru with black dots, fine dots, and that was given to all my relatives to make sherwani for the wedding. So, you know, the Himru ki sherwani ki shani kuch aur thi, nazakati kuch aur thi, with designs on it. And Suraya Apa did try get those fellows to come and work here, but it didn't work properly. Pata nahi, aur phir, you know, I feel ki unfortunately hamare logon mein zyada malumat nahi hai textiles ke bare mein. So people don't know. Now you buy anything new and you think it's very beautiful and buy it. You must find out what fabric is it, where is this made, how many people think of all that? No, not many. You buy a sari, do you go and ask him, ye kahan ki bani hui hai, ये क्या है कपड़ा, ये क्या है, ये सिल्क है, क्रेप है? नो, यू जस्ट लाइक इट एंड यू बाय इट ऑफ। यू हैव टू, यू हैव टू बी वेरी वेरी ओपन अबाउट व्हाट यू आर बाइंग, व्हाट यू आर ईटिंग, व्हाट यू डू। आजकल मर्दानी शेरवानियों पे काम का चलन है आपकी उसमें। एंड नाउडेज इंस्टेड ऑफ वेयरिंग ए ब्यूटीफुल Himru शेरवानी या अदर फैब्रिक व्हिच वर मेंट फॉर शेरवानी, लाइक इन बनारस दे यूज्ड टू मेक Kimkhab and all that, nobody wears. Now you see, men are wearing sherwanis with the same kind of work what girls wear on kurtas. So what is the difference? Thank you. You're closing the program and you gave me a chance to speak. Actually, Lakshmi Aunty is so close to me. I have seen her for the last 40 years. She's a very good friend of my mother-in-law, close friend. And whenever my mother-in-law came down to Hyderabad, either from Delhi in earlier years or from Pune later years, we all used to get together. There were a group of 10 and I was the first one to arrange a get together. And Lakshmi Aunty was so, so beautiful. She would actually, I would look forward to seeing her. And main man mein sochti thi ki aaj aunty kya pehen ke aayenge और क्या ज्वेलरी पहनेंगे, क्या साड़ी पहनेंगे। उनके साथ बात कर करके मुझे टेक्सटाइल्स का बहुत ज्यादा पता चला। और जब मैंने उनसे सुना कि वो मछलीपट्टनम जाती है, तो मैं बुक फेयर्स के लिए विजयवाड़ा जाती थी, वहां से मछलीपट्टनम जाके मैंने वही एक्सरसाइज किया था जो आंटी करते थे। फिर मुझे पता चला कि हाउ टीडियस वर्क इट इज, हाउ मच एफर्ट आंटी हैज पुट इन, and that's why the fabrics which she got printed were of great quality. I have all the respect to her. And she actually, I was not that age group, but she always asked me about myself, and then she took interest. It was so nice of her that I, you know, the respect grew many, I mean multifold in my mind for her. She used to say, oh, you're wearing a lovely color. That was enough for me to feel good. And she did that, you know, many times. So Lakshmi Aunty, thank you. Thank you very much for actually being with us and giving me your time whenever you found it. Thank you so much. So Priya, we have to thank you for sharing the photographs with us. And you did a lovely show with Lakshmi Apa's Kalamkari story at administrative staff college, I remember. Oh yeah. Recently. Yeah.
Thank you so much. And now to close the meeting, I would like to... One more thing, please. Can I just say one more thing which I forgot to talk about my Kalamkari? Yeah. I've done 3 exhibitions of mine in Bombay for the society collection. And in one of the exhibitions, Mr. Amitabh Bachchan was the chief guest. And he had given me a prize for my collection. Yes, actually, I had sent you that picture, Mateen. Yes. You can show it to the audience. Abhi Manpreet is putting it on. Yeah. Dekhiye. Thank you, Manpreet. Thank you, Vita Mateen. Ji. तो आपकी महफिल जमाने के लिए एक तो आपका शुक्रिया, अनु का शुक्रिया, आपके नेव्यू का शुक्रिया, सुप्रिया का शुक्रिया और हमारे वॉलंटियर जो आपके साथ है हसीब जाफरी, उनका शुक्रिया, बेहद शुक्रिया आपका। यू डिलाइट होल वर्ल्ड टुडे। थैंक यू सो मच फॉर अ लवली प्रोग्राम। Thank you, Lakshmi ji. Thank you, Mateen. Such a lovely program. Thank you, everyone. Thank you. Okay, bye. Thanks for organizing this. Bye.